हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वाह देखो, दो दुकानदार के साथ कितना खिलौने हैं। चलो चलो गाइस, बच्चों के लिए खिलौना खरीदे। देखो गाइस कितना खिलौने हैं। वाह, ओए दुकानदार, कैसे हो तुम लोग? वाह ये देखो, वाह डायनासोर। वाह इसे कितना प्राइस? वाह 10 रुपए में डायनासोर। ओके ओके, वाह बहुत बढ़िया। चलो आज तो खा लेंगे। वाह कबूतर, इसका कितना प्राइस? वाह 10 रुपया। ओके ओके, बाद में खाएंगे इसको। और इसके बाद देखो देखो ये गाड़ी मैन, इसका कितना प्राइस? 20 रुपया। ओके ओके, अभी किसको खाएंगे? वाह घोड़ा, इसका कितना प्राइस? 50 रुपया में। ओके ओके, मजा आ गया है, मजा आ गया है। और इसके बाद आएंगे, चलो चलो। वाह ये 10 रुपया में। ओके ओके, वाह ये देखो रोबोट। वाह वो कितना प्राइस? वाह 50 रुपया। वाह 50 रुपया। ओके ओके, ओहो बहुत बड़ी। वाह ऊपर देखो पंखा चल रहा है। वाह ये देखो दुकानदार, यार दुकानदार भी डांस कर रहा है, क्या गजब है यार। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो हम इसको ले लेंगे 50 रुपया में। वाह बहुत मजा आ गया। हे वाह ओके, ये देखो पीछे स्विच है। ओके हम इसको ले लेते हैं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और इसके बाद देखो गाइस, वाह ये देखो ड्रैग। नो नो नो, वाह इसका कितना प्राइस? वो 200 रुपया। ओके ओके, वाह बहुत बढ़िया, 200 रुपया में देखो ड्रैग। वाह दुकानदार देखो डांस कर रहा है। वाह ड्रैग के साथ दुकानदार भी डांस करता है। नो नो नो, ओके ओके बहुत बढ़िया। वाह ये दुकानदार भी यार बहुत गजब है। ओके ओके हम इसको ले लेते हैं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वाह 200 में ड्रैग। वाह चलो चलो। वाह ये देखो इतना टॉयस यार, कौन सा लूं? बहुत देखो गाइस इतना टॉयस है यार, बहुत बढ़िया। वाह ये देखो टॉम। नो नो नो, इसका कितना प्राइस? 50 रुपया में टॉम। वाह ओके हम इसको ले लेते हैं। 50 रुपये में मिल गया है टॉम। ओ माय गॉड इतना कम दाम में। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और ये देखो, वाह ये कौन है? मोंक है, इसका कितना प्राइस? 20 रुपया में। वाह चलो चला के देखते हैं। वाह देखो ढोल बजा रहा है। वाह ओके ओके, चलो हम इसको ले लेते हैं। बहुत बढ़िया मोंक है, ढोल बजाने वाला मोंक मिल गया है हमें। वाह बढ़िया बढ़िया बढ़िया। वाह ये देखो रैबिट। वाह इसको चला के देखते हैं फर्स्ट, इसका कितना प्राइस ब्रो? 20 रुपया में। वाह रैबिट। वाह ये तो दौड़ता है रे बाबा, ये तो जिंदा है। वाह सब कुछ फोड़ देगा रे बाबा। ओए क्या हो रहा है? ओह बहुत बढ़िया। देखो गाइस, नो चलो हम इसको ले लेते हैं। वाह दुकानदार देखो गाइस रैबिट के साथ वाह टांगे हिला हिला के डांस भी कर रहा है। वाह बहुत बढ़िया दोस्तों। ओके वाह ओके ओके हम इसको ले लेते हैं। वाह ये देखो बहुत सुंदर रैबिट है। ओके ओके वाह बहुत बढ़िया। और ये देखो अब लेंगे कौन सा? वाह ये देखो बाइक, इसका कितना प्राइस? 10 रुपया में बाइक। वाह ओहो ये देखो, वाह बहुत बढ़िया रे। वाह ओके ओके हम इसको ले लेते हैं 10 रुपया में। वाह क्या बात है रे। वाह ओए ओ नो नो नो, ये क्या है? वाह छोटू बेबी। वाह इसका कितना प्राइस? छोटू इसका ज्यादा प्राइस हो गया। 10 रुपए इसको मैं फ्री में लेंगे, इसका पैसा नहीं देंगे। ओके ओके वाह इसके बाद देखो गाइस, ओ नो नो, वाह ये देखो हाथी। वाह हाथी बाबा। वाह ये तो बहुत बढ़िया है, इसका कितना प्राइस? नो नो नो, वो ये 10 रुपया यार, क्या बात कर रहा है? 10 रुपये में ओरिजिनल हाथी। वाह ओ नो नो नो, वाह ये देखो, वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, मजा आ गया है। वही दुकानदार देखो यार, दुकानदार भी बहुत गजब है। वाह दो दुकानदार देखो डांस कर रहा है। वाह हाथी के साथ दुकानदार भी डांस कर रहा है। ओके ओके हम इसको ले लेते हैं क्योंकि ये 10 रुपया में है। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और इसके बाद देखो गाइस, ओह कौन सा लेंगे यार, मैं तो कॉन्फ्यूज हो गया। वाह इतना खिलौने हैं। वाह देखो देखो गाइस, ये देखो हेलीकॉप्टर। चलो हम इसको लेंगे, इसका कितना प्राइस ब्रो? ओह 50 रुपया में हेलीकॉप्टर। वाह ये पंखा नहीं चलता है, इसको ऑन करना पड़ेगा। आया माया ये अच्छा नहीं है, ये नहीं लेंगे, ये खराब हो गया है। और इसके बाद देखो दूसरा लेंगे। वाह कौन सा लेंगे? देखो देखो ओके हम इसको लेंगे। वाह ये देखो टैंकर, इसका कितना प्राइस? 10 रुपया में। वाह ओके ओके हम इसको ले लेते हैं 10 रुपया में। यार इतना कम दाम में मिल रहा है। भाई लेंगे लेना तो पड़ेगा ही ना। ओ घोड़ा, ओह ये कितना प्राइस? ओह ये 50 रुपया। ओके हम इसको चला के देखते हैं। ओह ये देखो चल रहा है। वाह ओह बहुत बढ़िया। ओके हम इसको ले लेते हैं। ओके वाह ये देखो ग्रास हॉपर। वाह टिड्डी। वाह इसका कितना प्राइस? ओह ये भी 10 रुपया में। वाह बहुत बढ़िया नहीं चलता है। ओके बाद में चला के देखेंगे। आया मैया। ओके भाई इसको हम ले लेते हैं। ओह बहुत बढ़िया। और इसके बाद देखो वाह ओहो ये बंदूक दे दो।
वाह, ए देखो गाइस कितना गजब बंदूक है। ओहो बहुत बढ़िया रे। वाह ओहो, चलो हम इसको लेना ही पड़ेगा। इसका कितना प्राइस? 50 रुपया। ओके ओके नो प्रॉब्लम। हो वाह, इसके बाद देखो गाइस, वाह ये छोटा वाला जैसे भी, ओए वाह ये तो कमाल का जैसे भी है। वाह ओ नो नो नो, बहुत बड़ा है। इसका कितना प्राइस? 30 रुपया में जैसे भी। वाह ओके ओहो टाटा। वाह, इसके बाद देखो बेबी। ओ नो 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 बेबी, इसका कितना प्राइस? ओए छोटो मोटो, इसका कितना प्राइस? वाह ओए 10 रुपया में। वाह ओके ओके, हम इसको ले लेते हैं। वाह बहुत बढ़िया। और इसके बाद देखो, वाह ओए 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 स्पाइडरमैन दे दो, स्पाइडरमैन। वाह ये देखो गाइस, AK-47 लेके स्पाइडरमैन रेडी है मारने के लिए, तोड़ने के लिए। इसका कितना प्राइस? आइला 20 रुपया में। वाह ओहो, चलो चला के देखते हैं इसको। वाह ओ नो नो नो, ये तो बहुत बढ़िया लग रहा है। वाह 20 रुपया में स्पाइडरमैन। ओए किसको मार रहा है गोली? तू मर जाएगा। वाह बहुत बढ़िया, देखो वाह ये ओके ओके। ओए ले रहा हूँ, टेंशन मत लेना, सभी टॉस ले लेंगे। वाह ये बंदूक दे दो। वाह टन डूम। वाह देखो गाइस, डिस्को बहुत बढ़िया। वाह ये तो बहुत बढ़िया गान है। ओहो मजा आ गया है। चलो हम इसको ले लेते हैं। वाह देखो कितना टॉस हो गया है यार। ओ वाह ये देखो ओरिजिनल टाइगर, ये टाइगर दे दो। वाह मेरे को डर लग गया है। ओहो बहुत बढ़िया। नो इसका आंखें देखो यार। ओहो वाह बहुत गजब है। ओके हम इसको ले लेंगे। या मजा आ गया है। वाह नो ओके। वाह देखो कितना टॉस हो गया है। और इसके बाद और लेना पड़ेगा। ओए ये वाला दे दो, ब्लैक वाला दे दो, ब्लैक कमांडो का गन। ओए वाह नो देखो काला नहीं, देखो ये तो नाइट में चलाएंगे तो और बढ़िया मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। वाह देखो गाइस, बहुत बढ़िया। ओके हम इसको ले लेते हैं। वाह इतना मजा गान मिल रहा है। वाह दुकानदार तो बहुत डेंजर वाला है, बहुत। ओए इसको भी दे दो। वाह ये दे दो। वो देखो वाह ओ नो इधर देखो, आगे देखो मिलिट्री है। वाह दुकानदार सबको मार डालेंगे। वाह देखो मिलिट्री गोली मार रहा है। वाह नो बहुत बढ़िया, मजा आ गया है रे। वाह ओके और बंदूक लेना पड़ेगा। ये बाल्टी में देखो कितना सारे बंदूक है। वाह ये देखो नो वाह बहुत बढ़िया रे। ये इसका कितना प्राइस? ओके ले लेंगे, नो प्रॉब्लम, मजा आ गया है। वाह देखो और बंदूक है। ओहो वाह स्पाइडरमैन गन, इसका कितना प्राइस? 20 रुपया में। वाह ओके ओ नो देखो 20 रुपया में मिल गया है। और देखो कितना सारे खिलौने हैं। वाह ये देखो, ये क्या है? ये सब क्या है? ओह किचन वाला, नहीं काम करने वाला होगा ये। वाह ओके हम इसको भी लेना पड़ेगा। वाह ये देखो इस बक्सा में क्या है? वाह डॉक्टर वाला बक्सा है इस बार में। वाह ये देखो, ये तो डॉक्टर वाला है, बहुत बड़े। नहीं लेंगे, इसको हटा दो। वाह ये देखो कैमेल। वाह ये इसका कितना प्राइस? 20 रुपया में कैमेल, ओरिजिनल कैमेल। वाह ये देखो चल रहा है। नो बहुत बढ़िया। 20 रुपये में। चलो हम जल्दी ले लेते हैं, नहीं तो और कोई आके ले लेगा और उसके बाद नहीं मिलेगा। वाह ये देखो मुर्गी। वाह देखो मुर्गी। ओए पीछे है स्विच। ओह वाह ये देखो मुर्गी करके जा रहा है। वाह बहुत बढ़िया। नो ओए अंडा, ये देखो अंडा दे रहा है मुर्गी। क्या हो गया रे? ओह अंडा नहीं देगा, बाहर नहीं देगा, बाहर निकल कर फिर से अंदर ले गया है। क्या मुर्गी है ये? ओह इस बार तो देगा। निकल रहा है, देखो अंडा। बाहर आ गया है। चलो हम इसको खा लेंगे, सब्जी बना के खा लेंगे। ओह बहुत बढ़िया, मजा आ गया है। चलो हम इसका कितना प्राइस? नो ये भी 20 रुपया। क्या बात कर रहा है? वाह बहुत बढ़िया। वाह ये देखो डॉगी, स्मॉल वाला डॉगी, इसका कितना प्राइस? नो 50 रुपए में डॉगी। ये देखो गाइस, वाह ये देखो, वाह पीछे जाता है। चलो हम इसको ले लेते हैं। वाह देखो, वाह दुकानदार देखो गाइस, ये दुकानदार भी डांस करता है डॉगी के साथ। वाह बहुत बढ़िया। चलो हम इसको ले लेते हैं। 50 रुपए में डॉगी। वाह ये देखो, वाह नो ओके हम इसको ले लेते हैं। बहुत बढ़िया, मजा आ गया है दोस्तों। वाह देखो गाइस कितना टॉयज खरीदे मैंने। वाह चलो गाइस, दुकानदार बाय बाय, आज के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे और एक